બીજું રોડ મોડ જ છે, સુપર મોટો મોડ નહીં ગયો તેવી દેખતા ભાઈનો પાવર. गया ये फंस गया सीएम, इसे पार्टी की मीटिंग समझ के फंस गया. सो गाइस अभी रैप्टर को कोर्स स्टार्ट करते हुए भाई कितनी गंदी हो रखी है भाई रैप्टर. और अपने ओवेस भाई की V4 उसको भी कोर्स स्टार्ट किया है भाई. बहुत खतरनाक गंदी हो रखी है, ऊपर से ये स्टिकर वगैरह सब ने निकाल दिया है भाई. अपना विंग्स था साइड का वो भी कोई ले गया है भाई. भाई हाँ हाँ तेरा तो क्लीन है भाई, तेरा तो क्लीन है. मेरा देखना भाई क्या ये हालत हो रखा है. इसको वॉश करने का टाइम था लेकिन तू बोल रहा है कि चला घूमने जाते हैं, तो फिर कोई नहीं, इसको बाद में वॉश करेंगे. कोई नहीं कल कर लेंगे. गजब बेइज्जती है. शाबाश बेटा, जलवा है हमारा. आयरू हाँ एक बाजू थोड़ी सी तो वही मार. खाली छप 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 कर देने के भाई. भयंकर ऑफ रोडिंग चल रही है इधर तो भाई. तुम लोग बोलते होगे कि भाई कहाँ संडे राइड नहाने जा रहे हो भाई. पिछला व्लॉग भी यही देखने को मिला, लेकिन क्या करेगा इस गर्मी इतनी है भाई, कुछ सूझ नहीं रहा है भाई नहाने के अलावा. चलो भाई वो मेरा तो जाने का मूड नहीं था, भरूच जाने का था, उस साइड ब्लॉग शूट करने का था. बट वो ऐसा आया और बोला कि भाई चलना नहाने जाते हैं भाई कहीं और किसी दूसरी जगह भाई. बोलता है कि तेरा ब्लॉग भी बन जाएगा, नहाना भी हो जाएगा, संडे एंजॉय भी हो जाएगा. मैंने बोला चल ठीक है कोई बात नहीं. फिर एकदम से सेटिंग किया भाई, निकल पड़े. वो इसकी V4 कैसी लग रही है भाई. ओ ये अपना निठल्ला. सो गाइस है हम आ गए रेती के पहाड़ों में घूमने. ये रहे गाइस. देखो ये पहाड़ी पहाड़ सब जगह पे पत्थर के पहाड़ होते हैं, यहाँ पे तो रेती के पहाड़. भाई कितने भयानक कितने बड़े हैं भाई. देखो वो JCB भी ऊपर चढ़ा है, वो भी छोटा लग रहा है. ये देखो भाई कहाँ से ला रहे हैं, नीचे से ला रहे हैं एकदम रेती. इधर भी एक नदी है. कितना भयानक पहाड़ बनाया भाई, फुल लोडेड.
ये वाले पहाड़ों कहीं देखने नहीं मिलेंगे, इसी रोड पे देखने को मिलेंगे। ओए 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 ओए, भाई जब क्लोज ही कर देने रहे भाई, अंदर फुल धूल धूल चली गई है। हू। ओए फ्लाई बाय। Oh no, oh no, oh no, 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 no. चल आई जा खेचे, सेकंड गेयर खेचे चल, કેટલા ગેરમાં? थर्ड गेयर खेचे चल, थर्ड गेयर हाँ, ગાઈ ગાઈ થર્ડ ગેરમાં જા. થર્ડમાં જા રે. પછી લિમિટર અપ કરવાનું ને, ફોર્થ ગેર બી અપ કરવાનો ને. હા, થર્ડમાં. ચલ કોઈના એ લોકોમાં બોલ. હોર્ન માઇક વાગો પડે. અહીંના હોર્ન મારવા, ટર્ન હોર્ન માઇક સીધા હોને જવા દેવાનું. Ah! देखूं नहीं मैं, देखूं नहीं मैं, 80 प्लस હશે, 97 કઈ પિકઅપ ફાસ્ટ પકડેલા પણ લિમિટર વધારે નહીં આવતું, લિમિટર વધારે નહીં આવતું. 10,000 લિમિટર છે મારે, તારે 12,000 લિમિટર છે. रास्ता बहुत खराब है इसलिए वरना ट्रेन से हाँ मजा आ जाती भाई. वहाँ पे वो बीच में लिया था खबर है वीडियो મારું બી એબીએસ ઓન જ છે, એબીએસ ઓન જ છે મારું બી. જો રોડ મોડ જ છે, સુપર મોટો મોડ નહીં ગયો તે બી દેખતા ભાઈનો પાવર. ચાલો A few moments later. ગયા ગયા. એ તો ધોવાની જ છે ને લાવ. ગયા ડુક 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 ડુક. ઓય બહુ ડેન્જર છાટા ઉડે. लो भाई सीन हो गया अपना. गया
क्या ही नहाने का भाई, कोई नहीं है इधर। सो भाई हम लोग अभी इधर आ चुके हैं, जैसे तैसे गाड़ी को अंदर, जैसे तैसे गाड़ी को लेके अंदर आ गए हैं। इधर देखा, ते बॉल दिखा। ले बेटा कितना ब्यूटीफुल है। और आपका भाई जलवा है हमारा। मगन आवे। सो गाइस ये रहा अपना रैप्टर एंड UHQ V4 एंड अपना रैप्टर। चड्डे वड्डे में फोटो पा रहे क्या? हाय गाइस। इधर बोट कब्जे करते हुए ये देखो भाई। ओ ये भाई पता नहीं रैप्टर में क्या इशू आ रहा है, बार बार चालू नहीं हो रहा है, सेल उठ ही नहीं रहा है, इधर से चालू करना पड़ रहा है। पत्थर ले लेंगे, पत्थर अभी थोड़ा चालू रखो है ना। एकदम से पता नहीं क्या इशू हो गया। maksudnya anu yang isu asal biasa kayak gitu lah. અહીંથી નીકળશે ચાલવીને જશે ચાલ ધક્કો મારી सो गाइस अभी निकलते हैं। सो गाइस बहुत नहा लिया, इधर से गाड़ी निकलना बहुत भारी पड़ रहा है। ऊपर ऊपर सो गाइस ऐसा जुगाड़ करना पड़ता है, रैप्टर पता नहीं बार बार बंद हो रहा है। सो गाइस अभी इधर से निकलते हुए काफ़ी मज़ा किया एंड पता नहीं रैप्टर में बार बार पता प्रॉब्लम हो रहा है भाई, बैटरी का इशू है, पता नहीं क्या इशू है, बार बार गाड़ी बंद हो रही है। अरे यार टेंशन में आ गया भाई, मैं तो फुल टेंशन में आ गया भाई। सो गाइस इधर कुछ नाश्ता वगैरह करते हैं, बहुत भूख लगा है एंड फिर मिलते हैं।
ઓલા ના બંધ કર લે ઇન્ફોર્મેશન તું હું અંદર છે બેગમાં और फिर भी स्विच कर लिया है एंड वो इसको अपनी ड्यूक दे दिए सो R15 पे अपना व्यू कैसा दिख रहा है फुल स्पॉट टाइप लग रहा है भाई सो गाइस अभी थोड़ा खींचते हैं काफ़ी मज़ा आ रहा है भाई बम्पर नेकेड बाइक और सुपर बाइक को कैसा लग रहा है? मेरे को बहुत अजीब लग रहा है देखकर मजा आ रहा है। बट मेरे मजा आ रहा है। नेकेड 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 जरा जरा देखो नेकेड। हाँ मैं नेकेड चला तो ना तो वही नेकेड में ही अच्छा लगता है इसमें जाऊंगा। हाँ इस इसमें मैं गिर जाऊंगा लीड मारने में। ओ थोड़ा वो नेकेड चला था ना भाई तो इसमें थोड़ा स्पॉट में अनकंफर्टेबल लग रहा हूँ लेकिन भाई पावर थोड़ा कम फील हो रहा है ड्यूक के हिसाब से क्या बहुत बढ़िया रहा है। हाँ हेलमेट से ब्लैक होगा। ब्लैक ब्लैक मैच हो रहा है हुआ तो है बस। एक जगह अच्छा रहेगा भाई। ओह सो गाइस कॉलेज आ चुके हैं एंड आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में बताना एंड मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक लगे बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वाचिंग लव यू गाइस